फायर फाइटर के द्वारा सारस के घोंसले को नष्ट किया जा रहा है। लेकिन आपको विश्वास नहीं होगा कि अंत में क्या हुआ। कुछ फायर फाइटर सारस के घोंसले पर कुछ मिनट तक पानी डालते रहे। इसके कारण सारस का घोंसला पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। कुछ मिनट बाद जब सारस अपने घोंसले के लिए कुछ नई लकड़ियां लेकर वापस आता है और जब वह देखता है कि उसका घोंसला पूरी तरह से नष्ट हो गया है तो उसका दिल टूट जाता है। वह वहीं रुक जाता है और शोर मचाने लगता है। लेकिन कहानी की सच्चाई यह है कि फायर फाइटर को वास्तव में ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि घोंसले में आग लग गई थी। लेकिन बाद में फायर फाइटर मेटल कंस्ट्रक्शन के साथ वापस आया और उन्होंने सारस के लिए एक नया और अधिक सुरक्षित घोंसला बनाने के लिए जगह दिया। उन्होंने उस पर वही लकड़ियां भी लगाई जिससे सारस को अपना नया घर बहुत पसंद आया।